गाइस देखिए विंडो एसी सर्विस करने आया हूँ। देखिए ओरिजिनल विंडो एसी है। इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो। ये देखिए कितना गंदा हो रहा है एसी। कितना गंदा एसी है। इसको हम वॉश करेंगे पंप से। हमारा पंप है, हमारे आरिफ भाई सर्विस करेंगे इसकी। ये देखिए सर्विस किस तरीके से होती है।